हेलो नमस्ते एवरीवन, होप ऑल ऑफ यू आर वेल। वेलकम बैक टू क्लास 12 केमिस्ट्री वीडियोस। दिस वीडियो इज स्पेशली फॉर पी ब्लॉक एडमिट्स। बच्चों, हम लोगों ने चैप्टर 7 स्टार्ट किया है क्लास 12 में। चैप्टर 7 पी ब्लॉक एलिमेंट्स। हम सब जानते हैं पी ब्लॉक एलिमेंट्स में ग्रुप नंबर 13 से लेकर के ग्रुप नंबर 18 तक को पी ब्लॉक एलिमेंट्स कहा जाता है। लेकिन इसमें से हाफ पार्ट, मतलब ग्रुप नंबर 13 और ग्रुप नंबर 14 हमने क्लास 11 में पढ़ा है। ग्रुप नंबर 15, ग्रुप नंबर 16 और ग्रुप नंबर 17 और थोड़ा मोड़ा ग्रुप नंबर 18 हम लोग स्टैंडर्ड 12 में पढ़ेंगे। तो पहले मैं आपको बता दूं पी ब्लॉक एलिमेंट्स एक्चुअली है क्या। कोई अगर आपको पूछे पी ब्लॉक एलिमेंट्स, ऐसा एलिमेंट्स जिनका लास्ट इलेक्ट्रॉन पी ऑर्बिटल में पेनल्टीमेट या एकोमोडेट होता है, उस एलिमेंट को पी ब्लॉक एलिमेंट्स कहते हैं। क्योंकि हम सब जानते हैं जो भी एलिमेंट्स हो, अगर उसका लास्ट इलेक्ट्रॉन जिस ऑर्बिटल में जाएगा वो उस ब्लॉक का एलिमेंट कहलाएगा, चाहे वो एस ब्लॉक हो, पी ब्लॉक हो, डी ब्लॉक हो या फिर एफ ब्लॉक हो। तो पी ब्लॉक एलिमेंट्स का जनरल डिफाइन, एन एलिमेंट्स हुज लास्ट इलेक्ट्रॉन एकोमोडेट इन पी ऑर्बिटल इज कॉल्ड पी ब्लॉक एलिमेंट। पी ब्लॉक एलिमेंट स्टार्ट्स फ्रॉम ग्रुप नंबर 13 एंड एंड्स एट ग्रुप नंबर 18। सो लेट्स राइट व्हाट आर द एलिमेंट्स व्हिच आर प्रेजेंट इन ग्रुप नंबर 13 टू ग्रुप नंबर 18। सो लेट्स स्टार्ट। पी ब्लॉक एलिमेंट्स एज यू हैव सीन, आई एम राइटिंग हियर ग्रुप नंबर 13, 14, 15, 16, 17 and 18, and here these are group number, and now your periods will go downside. So here period number 1, period number 2, 3, 4, 5, 6, 7, there are total 7 periods. In first period only one element is there, that is helium. Rest, now let's start from group number 13, boron, aluminium, gallium, indium, thallium, anhydride. You will say, sir, why this anhydride? Why you are not writing this new name? Better you can write it, not an issue. Last group we generally leave, so I am writing the old names of, according to the IUPAC, whatever Mendeleev have given at his time. Carbon, silicon, germanium, tin, lead, unquantium, nitrogen, phosphorus, arsenic, antimony, bismuth, unpentium, oxygen, sulfur, selenium, tellurium, polonium, unhexium, fluorine, chlorine, bromine, iodine, astatine, unceptrine, helium, neon, argon, krypton, xenon, radon, unoctane. So this last period, the new names have came off 113, 115, 116, 117, 118. As it is mentioned in your NCERT, but whatever the things Mendeleev have taught, I will go according to that. So this is a P block element, whole P block elements. That's why I have given here a heading as P block elements. You can see here. From here it starts P block elements, group number 13, it starts from group number 14, 15, 16, 17 and 18. They have their own name. Each and every group has its own name. Group number 13, boron family. What its name is? Boron family. Family. Group number 14, carbon family. Group number 15, nitrogen family, or its another name is nitrogens. Here P is silent. Group number 16, its oxygen family, or chalcogens. Group number 17, it's also known as halogens.
and group number 18 is known as inert gas. So these are the common names of group number 13, 14, 15, 16, 17 and 18. So here in group number 13, boron, atomic number is 5, aluminium, atomic number 30, gallium, atomic number 31, indium, atomic number 49, thallium, atomic number 81, and untrium, atomic number 113. Anium, that's trium, so 113. This, how you will remember? With the help of magic number. Magic number is 288, 18, 18, 32, 32. This is the magic number. If I add this 8, 5 plus 8, 13, 13 plus 18, 31, 31 plus 18, 49, 49 plus 32, 81, 81 plus 32, 113. So by this process, you can calculate any element's atomic number. Just suppose I have mentioned here p block elements from group number 13 to group number 18, and I know the atomic number of group number 13. So in this way, I can calculate all the group's atomic number. How? After 5, 6, 7, 8, 9, 10, 13, 14, 15, 16, 114, 115, 116, 117, 118. So this is a P block elements format. You can see here, after understanding the concept of P block elements, now the most important thing, in class 11 we have learned these two groups, group number 13 and group number 14. These things we have learned in class 11, right? Boron, compounds of boron, preparation and properties of it. Similarly, carbon, silicon. These two elements, and take one more gallium also. This is three, and here also this is three. Preparation, methods, physical and chemical properties, and their uses. These things we have studied in class 11. In class 12, it starts from here. Class 12. Generally, group number 15, group number 16, group number 17, and group number 18 we will study. So here, generally students forget these things, but I would like to say you, here the valency of these elements, remember the valency, 3, 4, 3, 2, 1, 0. These are the valencies, valency of these elements groups. Group number 13 valency 3, 14, 4, 15, 3, 16, 2, 17, 1, and 18, 0. So this is a concept to remember the format of P block elements. Now let's start class 12 P block elements. So as I have said you that class 12 starts from group number 15. So group number 15 elements name at least you should remember. Nitrogen, phosphorus, arsenic, antimony, bismuth, and pentium. So at least this name if you remember, then definitely you will understand the basic things of group number 15. Now if anybody will ask you, what is the general electronic configuration of p-block elements? So here NS2 is common for all, NS2 NP1, NS2 NP2, NS2 NP3, NS2 NP4, NS2 NP5, NS2 NP6, right? NS2 is common for all from NP1 to NP6. Means group number 13, electronic configuration will be, if it is a second period element, 2S2 2P1, third period 3S2 3P1, fourth period 4S2 4P1. Similarly, group number 14, 2S2 2P2, 3S2, 3P2, 4S2, 4P2. Similarly, group number 15,
2s2 2p3, 3s2 3p3, 4s2 4p3, group number 16, 2s2 2p4, 3s2 3p4, 4s2 4p4, group number 17, 2s2 2p5, 3s2 3p5, 4s2 4p5, group number 18, 2s2 2p6, 3s2 3p6, 4s2 4p6, 5s2 5p6, 6s2 6p6, and 7s2 7p6. So these are the general electronic configuration. Now let's start class 12. If you want to take a screenshot, please take a screenshot. Hope all of you have taken the screenshot. Now let's start group number 15. Group number 15, or you can say nitrogen family, N family, second name nicogens. What are the elements? Nitrogen, phosphorus, arsenic, antimony, bismuth, atomic number 7, 15, 33, after them, 33 plus 18, 51, 51 plus 32, 84, 83, and here 115, unpaired, right. So these are the atomic number, electronic configuration, 2s2, 2p3, 3s2, 3p3, 4s2, 4p3, 5s2, 5p3, 6s2, 6p3, 7s2, 7p3. Correct? These are the elements, atomic number, and then electronic configuration. Now the most important things, the hydrides of all these compounds are very, very poisonous. Bahut hi zehreela hota hai. In sab ke group number 15 ke jitne bhi compounds hain, wo sab ke sab bahut hi zehreele hote hain, aur isiliye inko nicyticals kaha jata hai. Nicyticals. Remember the word nicyticals. और इस सारे hydrides में हम लोगों को सांस लेने में problem होती है, breathing में problem होती है. अब मैं आपको इसके कुछ general properties बताना चाहूँगा. The general properties of this group. General properties. एक होता है physical properties, दूसरा होता है chemical properties, और एक होता है general properties. Actually पूरे periodic table में हम लोग जनरल प्रॉपर्टीज चैप्टर नंबर 3 क्लास 11 क्लासिफिकेशंस ऑफ एलिमेंट्स एंड देयर पीरियोडिक सिटी या पीरियोडिक प्रॉपर्टीज के बारे में हम लोगों ने पढ़ा था, अगर आप लोगों को याद होगा क्लास 11. तो अब आ जाइए यहां पर, जो मैं पढ़ाने जा रहा हूं आपको, इस चीज को ध्यान से रखना. जनरल प्रॉपर्टीज में सबसे पहले आता है स्टेट या फिर नेचर. स्टेट और नेचर मतलब फिजिकल स्टेट कैसे एग्जिस्ट करते हैं. नाइट्रोजन को छोड़ करके बाकी सारे सॉलिड्स हैं, सिर्फ नाइट्रोजन गैसेस स्टेट में एग्जिस्ट करता है. तो पहला स्टेट और नेचर में क्या लिखेंगे आप, पहला पॉइंट में लिखेंगे एक्सेप्ट नाइट्रोजन ऑल अदर एलिमेंट्स आर सॉलिड इन नेचर and nitrogen is gaseous in nature.
नाइट्रोजन किस तरह से दिखता है, वो गैसियस स्टेट में। सबसे पहला जनरल प्रॉपर्टीज आप लोग को याद रखना है, सिर्फ नाइट्रोजन गैसियस स्टेट में है, बाकी सारे के सारे एलिमेंट्स कौन से स्टेट में है, सारे के सारे एलिमेंट्स सॉलिड स्टेट में। अब आ गए दूसरा प्रॉपर्टीज, नाइट्रोजन और फास्फोरस ये दो नॉन मेटल्स हैं, आर्सेनिक मेटलॉइड्स हैं, एंटीमनी बिस्मथ जो है मेटल्स, मतलब नाइट्रोजन एंड फास्फोरस आर नॉन मेटल्स। आर्सेनिक इज मेटलॉइड्स एंड एंटीमनी एंड बिस्मथ आर मेटल्स। सबसे पहले आप लोग समझ गए कि जो हमारा नॉन मेटल है वो पुअर कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, जो मेटल मेटलॉइड्स है वो सेमी कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, और जो हमारे मेटल्स है दे आर गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, थर्मल एंड गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी। ये याद रखना आप लोगों को, नाइट्रोजन एंड फास्फोरस आर नॉन मेटल्स, आर्सेनिक इज मेटलॉइड्स एंड एंटीमनी एंड बिस्मथ आर मेटल्स। तो इसके साथ एक और इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी भी आप लिख लीजिए, थर्मल इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी या फिर डायरेक्टली इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी, इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी। नाइट्रोजन एंड फास्फोरस आर्चो ये हो गए पुअर कंडक्टर, आर्सेनिक सेमी कंडक्टर, और एंटीमनी एंड बिस्मथ गुड कंडक्टर। राइट, इस पॉइंट्स को जरूर आप लोग लिखिएगा, समझने की कोशिश कीजिएगा। नाइट्रोजन जब भी एग्जिस्ट करेगा, याद रखना बच्चों, नाइट्रोजन का एग्जिस्टेंस N2 का जो एग्जिस्टेंस होगा, N2 एग्जिस्टेंस इज दैट बिकॉज ऑफ P pi मल्टीपल बॉन्डिंग, P pi मल्टीपल बॉन्डिंग। इस चीज को याद रखना आप लोग, N2 सिर्फ एग्जिस्ट करेगा, बाकी P2, AS3 ये सारे एग्जिस्ट नहीं करेंगे। अगर आप लोगों को नहीं दिख रहा हो तो बताना, आई होप दिख रहा होगा आप लोगों को। चलिए अब आ जाइए इसके कुछ जनरल प्रॉपर्टीज में, एटॉमिक रेडियस वाली चीजें। अब एटॉमिक रेडियस की जैसे अगर मैं बात करूं, अगर आप लोगों को पता होगा टॉप टू बॉटम जैसे ही हम आते हैं तो ऊपर से नीचे आने पर वैलेंस सेल इंक्रीज होते जाता है, तो वैलेंस सेल इंक्रीज होगा तो एटॉमिक रेडियस भी इंक्रीज होगा। तो मैंने एक लाइन में यहाँ पे आप लोगों को समझा दिया है, एटॉमिक रेडियस, डेंसिटी, आयनिक रेडियस एंड मेल्टिंग एंड बॉइलिंग पॉइंट इंक्रीजेस टॉप टू बॉटम ड्यू टू इलेक्ट्रो पॉजिटिव कैरेक्टर इंक्रीजेस फ्रॉम टॉप टू बॉटम। ऊपर से लेकर के नीचे तक जैसे ही हम ग्रुप 15 में आते हैं तो टॉप टू बॉटम इलेक्ट्रो पॉजिटिव कैरेक्टर मतलब मेटेलिक कैरेक्टर इंक्रीज करता है, इसीलिए एटॉमिक रेडियस हो गया, डेंसिटी हो गया, मेल्टिंग पॉइंट हो गया, बॉइलिंग पॉइंट हो गया, आयनिक रेडियस हो गया, सबके सब क्या करेंगे, इंक्रीज करेंगे। दूसरा है आयोनाइजेशन एनर्जी, जिसको आयोनाइजेशन पोटेंशियल भी कहा जाता है, और इलेक्ट्रोनिगेटिविटी। आयोनाइजेशन एनर्जी एंड इलेक्ट्रोनिगेटिविटी डिक्रीजेस फ्रॉम टॉप टू बॉटम, ऊपर से नीचे जैसे ही आएंगे हम लोग तो जैसे जैसे हम नीचे जाएंगे तो नंबर ऑफ सेल्स बढ़ेगा, इलेक्ट्रॉन को निकालने में इजी होगा, कम अमाउंट ऑफ एनर्जी लगेगा। ऊपर से नीचे आएंगे इलेक्ट्रोनिगेटिविटी डिक्रीज होगा, तो इलेक्ट्रोनिगेटिविटी एंड आयोनाइजेशन पोटेंशियल डिक्रीजेस फ्रॉम टॉप टू बॉटम। रही बात रिएक्टिविटी की, तो नाइट्रोजन सबसे कम रिएक्टिव है पूरे के पूरे ग्रुप नंबर 15 में, फास्फोरस सबसे ज्यादा है। तो रिएक्टिविटी ऑर्डर यहाँ पे मैं लिख दिया हूँ, फास्फोरस का रिएक्टिविटी सबसे ज्यादा, उससे कम आर्सेनिक, उससे कम एंटीमनी, उससे कम बिस्मथ, और सबसे कम नाइट्रोजन ड्यू टू द मल्टीपल पी पाई बॉन्डिंग।
सारे ग्रुप नंबर 15 के जितने भी एलिमेंट्स हैं सबकी वैलेंसी प्लस 3 है, ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस 3, माइनस 3, प्लस 5 भी होता है, फास्फोरस आर्सेनिक और एंटीमनी का प्लस 5 एंड प्लस 3 होगा, नाइट्रोजन का 3, एंटीमनी ने बिस्मथ का 3। तो ये सारे इसके जनरल प्रॉपर्टीज थे। अब जो हम डिस्कस करेंगे ये सारे प्रॉपर्टीज, इसको आप फिजिकल प्रॉपर्टीज भी कह सकते हो, फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स भी कह सकते हो। नेक्स्ट लेक्चर, लेक्चर नंबर 2 में मैं आप लोगों को बताऊंगा नाइट्रोजन के जो भी कंपाउंड्स हैं उनके प्रिपरेशंस और फिजिकल एंड केमिकल प्रॉपर्टीज और उसके यूजेस, और वो सारे मेथड्स मैं आप लोगों को लेक्चर नंबर 2 में बताऊंगा। आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें ताकि वो भी बेनिफिट उठा सके। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू वेरी मच। हैव अ ग्रेट डे।